आज ये हमारे पास ये गम बूट आए हैं जी। ये देखिए बहुत ही शानदार हैं, बहुत ही सॉफ्ट हैं, बहुत सॉफ्ट है। इनका रेट भी बिल्कुल वाजिब है जी। इसमें सारे नंबर मिल जाएंगे। ये विद कोरियर चार्ज 600 रुपये के हैं भैया। इसमें कोई सांप का डंक नहीं जाएगा। बहुत अच्छी क्वालिटी में है, ख़राब नहीं होंगे जी। गारंटी है लाइफ टाइम की, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते जी। ये देखिए इनका सोल देखिए। इसमें नकली भी बहुत आते हैं, कोई 400 का, कोई 350 का, 250 के भी आते हैं जी ब्लैक वाले। लेकिन ये वाली क्वालिटी बहुत अच्छी है। ओनली 600 रुपये और कोरियर चार्ज कोई नहीं देना जी आपने। ये विद कोरियर चार्ज है जी। ओके जी।